A very good morning, students of class 7. Today we'll continue discussion history chapter 5, expansions of Delhi Sultanate, the Khilji and the Tughlaq dynasties. Last class and video we have discussed about the end of Mamluk dynasty. Mamluk dynasty means a slave dynasty, and then discussed about that the Khilji dynasty. Khilji dynasty founded by Jalaluddin Khilji. Later on, his nephew Alauddin Khilji killed him, and he became a ruler of Delhi, means Khilji rulers. And who also studied about Alauddin Khilji and his conquest in Gujarat, Rajasthan, Dhar, the Deccan, etc. And today we will discuss about the Alauddin Khilji's some policies he had made to conquer. After conquering North India, he wanted to conquer South India also. So he had made a policy and he attacked on South India. So here we have to see Deccan policy. Deccan means South India's province. Alauddin did not annex the Deccan after conquering it. He was far-sighted and realized that it would not be easy to control these provinces from Delhi. Moreover, his main objective was to acquire as much as wealth possible from the south to pay for the maintenance of his huge army and for the administration of his territories. The rulers of the Deccan were forced to acknowledge the supremacy of the Sultan and pay a heavy annual tribute as a mark of submission to his sovereignty. Means here Deccan police south he had wanted that did not annex means वहाँ का राजाओं को उसने हटाया नहीं, बल्कि उसने क्या किया, जीतने के बाद भी वहाँ का राजा को ही अपॉइंट किया एज ए राजा, बट उनको ऐसा शिक्षा दी कि ऐसा किया कि वे लोग जो थे अलाउद्दीन खिलजी के अंदर में ही थे, दिल्ली सल्तनत के अंदर में. एंड दैट हियर वी सी he had realized that he cannot able to control from Delhi, so that he did not annex, appointed the rajas, their own rajas only, but his main purpose was and objective was to acquire the wealth as much as possible from south. And he had to, why he wanted to wealth, because he had a huge army, बहुत बड़ा army था, तो उनको पैसा देने के लिए, मेंटेनेंस करने के लिए उसको पैसा की आवश्यकता थी, इसलिए उसने साउथ को डिफीट किया, लेकिन उसको अनेक्स नहीं किया और वहाँ से हैवी दैट एनुअल ट्रिब्यूट लेना शुरू किया, मीन हैवी रेवेन्यू उनसे कलेक्ट करता था और अपना आर्मी को मेंटेन करता था. अनदर सेकेंड पॉइंट वी कैन सी द मंगोल इन्वेशंस. The Mongols attacked India 5 times during the early years of Alauddin's reign, but these attacks were successfully repulsed. Alauddin took several steps to build a strong defense system to protect his empire from the Mongol raids. Means when the Alauddin Khilji had not ascended into the throne of Delhi, during that early years, 5 times Mongols had attacked on Delhi. So the Alauddin's reign, so that he thought that if they may attack so successfully that it had been repulses. Alauddin took several steps to build a strong defense. Means बहुत सारा अलग अलग स्टेप लिया और सो दैट मंगोल्स को डिफीट कर सके और वो इंडिया में अटैक ना कर सके. अटैक भी करे तो उनको प्रोटेक्ट किया जा सकता है इंडिया को. सो फर्स्ट स्टेप ही टुक दैट द फोर्स अलोंग द रूट ऑफ मंगोल अटैक्स वेयर रिपेड एंड द फॉरेंटियर प्रोविंसेस वेयर प्लेस्ड अंडर द बेस्ट जनरल. मतलब जितना भी फोर्ट था
जिस रूट से मंगोल्स अटैक करते थे वो सारा का सारा फोर्ट को उसने रिपेयर कराया, और जितना भी फॉरेंटियर प्रोविंसेस थे उस एरिया में जो कैपेबल एंड बेस्ट जनरल थे उनको अपॉइंट किया ताकि वे जनरल लोग उनको डिफीट कर सके, उनको इंडिया में प्रवेश ना होने दे, सो दैट दे कैन नॉट एबल टू अटैक इंडिया एंड डिफीट। सेकेंड मेजर्स ही हैड टेकन, द आर्मी वॉज रीऑर्गेनाइज्ड एंड स्ट्रेंथन। रीऑर्गेनाइज्ड मीन्स ही आर टाइम टू टाइम ट्रांसफरिंग टू द सोल्जर्स एंड गिविंग ए ट्रेनिंग टू देम, एंड स्ट्रेंथन मीन्स ही हैड सेवरल टाइम दैट रिक्रूटमेंट टूक प्लेस, नए लोगों को, जवान लोगों को, कैपेबल लोगों को अपॉइंटमेंट किया जिधर से मंगोल लोग अटैक करेंगे। थर्ड मेजर्स ही टुक, मंगोल लीडर्स वेयर कैप्चर्ड एंड ट्रैम्पल्ड टू डेथ बाय एलिफेंट्स। मीन्स मंगोल लीडर्स कुछ लोग जो थे जो जलालुद्दीन खिलजी के समय में आके दिल्ली में और इंडिया के कुछ पार्ट में वे लोग रहते थे, उन सबों को बाय द एलिफेंट्स या ट्रैम्पल्ड खुंदवा दिया हाथी के द्वारा से, और उनको सारा का सारा लीडर्स को कैप्चर कर लिया। अनदर द मंगोल्स हु हैड एम्ब्रास्ड इस्लाम एंड हैड सेटल्ड इन दिल्ली ड्यूरिंग जलालुद्दीन खिलजीज रेन वेयर मर्सीलेसली मास्केर। मीन्स जो लोग मंगोल लोग थे वे लोग एम्ब्रास्ट मीन्स इस्लाम धर्म को स्वीकार कर चुके थे और दिल्ली के आसपास निवास करते थे ड्यूरिंग जलालुद्दीन के शासनकाल में, तो उस लोगों को सबों को मर्सीलेसली मास्केर, मास्केर मीन्स हत्याकांड करना, एक बहुत सारे लोगों को एक साथ में मारना, और उन सबों को मार के जितना भी नोबल्स थे जनरल्स थे रिच पीपल वे ऑफ द मंगोल्स और दोज हैव एम्ब्रेस द इस्लाम टू देम ही मर्सीलेसली किल्ड, एंड सो दैट दिस मंगोल्स नेवर डेयर टू अटैक ऑन अगेन टू द अलाउद्दीन खिलजीज रेन टू डेली। सो स्टूडेंट्स काइंडली गो थ्रू दिस टू पॉइंट्स एंड स्टडी योर लेसन सो दैट यू कैन एबल टू अंडरस्टैंड। थैंक यू सो मच।